कि आम गोटे ऑनरेबल डीजीपी ओडिशा निर्देश क्रमे गोटे स्पेशल ड्राइव चलती जहाँ ना दी ऑपरेशन प्रहार से ही परिप्रेक्षी में आज तारीख 15/9/2025 एट अबाउट 3:23 PM आईआईसी निर्देश क्रमे गोटे पेट्रोलिंग पार्टी बाहरी टुवर्ड्स बोरपाली रोड ये मुख्य काम था सर एमई चेकिंग आउ पेट्रोलिंग ड्यूटी रे सही परिप्रेक्षी में जे थे पेट्रोलिंग पार्टी हेड सब इन्स्पेक्टर रविनारायण प्रधान